एक फ्लिपकार्ट से मेरा ऑर्डर आया था, एक्चुअली शॉप्सी से मैं लिया था। ये 13 बाइट का आपका कीबोर्ड प्रोटेक्टर है। मैंने इसको मेड इन इंडिया समझ के लिया था, लेकिन ये मेड इन चाइना है। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि ये देखिए, ये हो गया फ्रंट पर 13 बाइट का कीबोर्ड प्रोटेक्टर। इसमें आप लोग देखिए, आप लोग को दिखाता हूँ, मेड इन चाइना। ये इंपोर्ट किया हुआ माल है। मुझे पता नहीं था, फिर भी दे दिया मैं। अभी इसको मैं लगा के दिखाता हूँ। ऐसे ये लग जाता है आपका कीबोर्ड में। 120 रुपये के हिसाब से ठीक था, पर चाइना से इंपोर्ट किया हुआ माल हम सपोर्ट नहीं कर सकते ना। देखिए ऐसा आता है। इसको मैं रेटिंग वैसे भी बुरा ही दूंगा। ठीक है।